अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। आज हम चेक कर रहे हैं एक XCMG का लोडर, मिनी लोडर है। कंप्यूटर टूल इसको मैंने लगाया हुआ है। लोडर में मसला है कि लोडर स्टार्ट नहीं होता है। लोडर को हम डायग्नोस कर रहे हैं। XCMG देखते हैं फॉल्ट कोड्स। ये फॉल्ट है लोडर में, करते हैं क्लियर। लोडर है निज़वा में। किसी भी मशीन, किसी भी लोडर, हैवी इक्विपमेंट्स में मसला हो आप हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह क्लियर करके देंगे। कोई भी चाइना का इक्विपमेंट हो या कैटरपिलर वाल हो, किसी भी मशीन में मसला हो आप हमसे रब्ता करें। टूल हमारा कनेक्ट हो गया। चेक करते हैं फॉल्ट कोड्स। फॉल्ट हमने क्लियर कर दिए। ये इसका डेटा है जी। 24 वोल्ट आ रहे हैं, वोल्ट 24 वोल्ट लोडर है। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। किसी भी मशीन में मसला हो आप हमसे रब्ता करें, किसी भी इक्विपमेंट में प्रॉब्लम हो। ओके, अल्लाह हाफिज़। थोड़ी रेस दो।